ये नहीं है भाई, ऐसे ट्रैक्टर है नहीं। ट्रैक्टर तो ऐसे बहुत है वर्ल्ड में। मैंने ये बोल रखा फर्स्ट इन वर्ल्ड ऐसा है कि भाई न्यू लैंड 3630 का जो ट्रैक्टर है फर्स्ट इन वर्ल्ड है ये। और तो भाई 10-10 टायरों के भी हैं, पीछे में 2 लगा रखे, 3-3 टायरों के, 4-4 टायरों के भी हैं बाहर फॉरन में। तो इंडिया में तो नहीं, इंडिया में तो हम है, बात खत्म। अपन भाई किसी का कोई चैलेंज नहीं करना ना कुछ, और जो हमने छेड़ेगा उसके हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, उसका हमने काम बनाना पड़ेगा। ये हमारी फिर मजबूरी हो जाएगी कि हम किसी ने छेड़ते नहीं। छेड़े हमने वो भाई जो हमारे साथ बैठ कर खा के जा रहे हैं, कोई बात नहीं, चलता रहे तो दुनिया का इतिहास है। तो फिर